अरे यार, टुडे वीडियो टॉपिक इज़ न्यू हैंड फ्री। आज मैं आपके लिए एक न्यू हैंड फ्री ला के लेके आया हूँ जिनका नाम है सीनिया कंपनी का है ये साउंड स्पीकर, और इसका नाम है मॉडल Sh-24। ये लुक देखने में बहुत अच्छे लग रहे हैं, देखने में बहुत अच्छे। ये यार भाई कौन आ गया 400 और साउंड ट्रियो अल्ट्रा बेस। तो चलते हैं जी इसके रिव्यू के बारे में कि ये हैंड फ्री कैसे हैं। साउंड ट्रियो अल्ट्रा बेस है इनकी, और उसके बाद इसमें कंपेटेबल विद ऑल मोबाइल फ़ोन, यानी कि हर मोबाइल में लग सकता है। म्यूज़िक प्लेयर, पोर्टेबल गेमिंग डिवाइसेस एंड कंप्यूटर, हर किसी में लग सकता है जी। हाई डेफिनेशन नॉइस आइसोलेटिंग इन ईयर फोन्स, इसमें शोर बहुत कम आता है इस बाहर वाला। और हाई फिडेलिटी एंड बेस स्पोर्ट टेक्नोलॉजी रिलीज प्रिसिशन साउंड प्रोडक्शन, ये देख सकते हैं। इसका लुक काफ़ी बेहतर है। और उसके बाद इसकी साइड पे दिखाता हूँ मैं आपको मैन्युफैक्चरिंग। तो साउंड ट्रियो अल्ट्रा बेस, उसके बाद यहाँ आ जाते हैं। बिफोर यूज प्लीज़ डू नॉट dismantle or repair this product, which may cause electronic breakdown or even completely damage to this product, which is not included in the warranty. Please do not wipe the product with the oil or other vegetable liquids. Please do not use this product in places with potential personal safety risks and dangers. Earphones used at a high volume for a long time may cause damage to hearing. उसके बाद आ जाता है जी स्पीकर 10 mm सेंसिटिविटी मटेरियल टाइप, या पीसी में भी लगा सकते हैं, फ़ोन में भी लगा सकते हैं, टेबल में लगा सकते हैं, गेम में भी लगा सकते हैं, सीडी में भी लगा सकते हैं, पिछली में भी लगा सकते हैं। उसके बाद डायनॉक्स क्लियर साउंड यानी स्टीरो, उसके बाद हाई साउंड क्वालिटी, उसके बाद मोबाइल, आईपैड, आई टैबलेट। तो ओवरऑल इसका ये है कि ये बहुत ही अच्छे हैंड फ्री आपको हर जगह से मिल जाएंगे। पाकिस्तानी प्राइस इनकी तकरीबन 400 के करीब 500 के करीब है, और अगर आप होलसेल में लेना चाहें तो आपको 350 के करीब मिल जाएंगे। आप इंटरनेट से भी मंगवा सकते हैं, दराज से भी मंगवा सकते हैं। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब कर दें मेरे चैनल को। थैंक यू सो मच।